চা বাগানের বাসিন্দাদের দাবি মেনে পাট্টা দিচ্ছে রাজ্য সরকার মানুষের উন্নয়নের জন্য রাজ্য সরকার জনমুখী বাজেট করেছে বিরোধীরা যতই বিরোধিতা করুক না কেন সাধারণ মানুষ রাজ্য বাজেটে খুশি আসন্ন লোকসভা নির্বাচনে তাই সাধারণ মানুষ তৃণমূলের পক্ষেই রায় দেবে জলপাইগুড়ি জেলা তৃণমূল যুব কংগ্রেসের সভাপতি সন্দীপ ছেত্রী একটি সংবর্ধনা সভায় দাবি করেন রবিবার মেটেলি ব্লক যুব তৃণমূল কংগ্রেসের পক্ষ থেকে চালসার ব্লক যুব কার্যালয়ে এই সংবর্ধনা সভা হয় সংবর্ধনা সভার পর এই কথা বলেন তিনি পাশাপাশি তিনি আরো বলেন বিরোধীরা চা বাগানে জমির পাঠটার বিরোধিতা করছে কিন্তু চা বাগানের বাসিন্দারা সাদরে ওই পাঠটা গ্রহণ করছে আগামীতে দলের স্বার্থে সকলকেই একসাথে কাজ করার বার্তা দেন তিনি এদিনের সংবর্ধনা সভায় আসন্ন লোকসভা নির্বাচন নিয়েও আলোচনা হয় এদিকে সম্প্রতি জেলা আইএন ইউসির সভাপতি রাজেশ লাকড়া তৃণমূল থেকে পদত্যাগ করেন এ বিষয়ে সন্দীপ ছেত্রী বলেন এ বিষয়ে আমার কোনো কিছু বলার নেই যা বলার দলই বলবে আগামী লোকসভা নির্বাচনে জলপাইগুড়ি এবং আলিপুরদুয়ার এই দুটি আসন নিরঙ্কুশভাবে তৃণমূলের প্রার্থী জয়ী হবে বলেও এদিন তিনি দাবি করেন এদিনের এই সংবর্ধনা সভায় উপস্থিত ছিলেন ব্লক তৃণমূল যুব কংগ্রেসের সভানেত্রী স্বপ্না ওরাও মেটিলি ব্লক তৃণমূল সভানেত্রী স্নমিতা কালান্দি তৃণমূলের জেলা সাধারণ সম্পাদক জোসেফ মুন্ডা জেলা পরিষদ সদস্য রেজাউল বাকি মাটিয়ালি পঞ্চায়েত সমিতির সভাপতি হোসেন হাবিবুল হাসান তৃণমূলের মাটিয়ালি বাতাবাড়ি এক নম্বর অঞ্চল সভাপতি দীপক ভুজেল সহ তৃণমূলের অন্যান্য নেতারা बाद में ये मेटेली ब्लॉक में ये मेला पहला प्रोग्राम है जिस हिसाब से दिन पहले पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ने जो 13.66 पॉइंट लाख करोड़ रुपये का बजट जो पेश किया वो बजट में जिस हिसाब से महिलाओं को सशक्तिकरण करने के लिए हमारे लक्ष्मी भंडार में जहाँ पे 500 और हज़ार रुपए मिल रहा था उसमें उसको बढ़ोतरी करके डबल करके हज़ार रुपए और 1200 रुपए किया सरकारी नौकरी में 4 परसेंटेज डी किया 21 लाख जॉब कार्ड होल्डर को सौ दिन का पैसा जो केंद्र सरकार वंचना करके रखा था उनको देने का उन्होंने किया और चाय बागान का अंदर में दीर्घकालीन चाय वासियों का जो तो एक मूल मुद्दा जमीन का अधिकार जमीन का पट्टा था वो आज पश्चिम बंगाल सरकार ने देना, दे देना शुरू किया उसी को लेकर उसी को प्रचार करने के लिए और आने वाला लोकसभा चुनाव सबको मालूम है कुछ ही महीनों में, में होगा उसी के लिए आज एक सभा हमारा दीपक जी बहुत तृणमूल कांग्रेस के बहुत सक्रिय सदस्य, सदस्य है काफ़ी अनुभवी सदस्य है काफ़ी दिन से काम कर रहे हैं और मुझे आशा है जो पहले जो हुआ था वो शायद नहीं होगा क्योंकि मेरा किसी का साथ में ऐसा अनुभव नहीं है सबका साथ लेके चाहे जुबो हो चाहे मदर हो चाहे ट्रेड यूनियन हो चाहे छात्र हो छात्र हो सब मिलकर हमें इसका ऊपर कल कुछ ना कुछ इसके ऊपर मेरा कुछ व्यक्तिगत वक्तव्य कुछ नहीं क्योंकि राजेश जी जब तक दल में थे मेरे अच्छे मित्र थे लेकिन चाय बागान के लिए मैं एक चीज़ कहना चाहता हूँ कि चाय बागान के अंदर जमीन का पट्टा एक दीर्घकालीन ट्रेड यूनियन का मांग था यहाँ पे सभी यूनियन इस मांग को मांग रहे थे लेकिन जब आज मिलना शुरू हो गया तब क्योंकि अगर मिनिमम वेज और चाय बागान का पट्टा अगर ये दो चीज़ अगर सरकार कर देता है तो चाय बागान यूनियन का पास में और मांगने के लिए कुछ नहीं रहेगा इसलिए बहुत सारे यूनियन इसको मुद्दा बना रहे हैं और कुछ सामने लोकसभा सीट आलिपुर और जलपाईगुड़ी दोनों सीट हमारा कॉन्स्टिट्युएंसी एम एमपी कांस्टिट्युएसी सीट है वहाँ पे तृणमूल कांग्रेस हंड्रेड एंड वन परसेंट विजय होगा